और गाइस डिस्क्लेमर, आप जो ये थोपरा देख रहे हो ना, दाढ़ी वारी ये सब, तो भाई अभी बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा मेरे पास जो मैं थोड़ा सा अपने सेब वेब पे ध्यान दूं। बाकी आप देख सकते हो मोच जो है मुंह में घुसे जा रहा है, दाढ़ी जो है पता नहीं कहाँ कहाँ घुसे जा रहा है। माइंड मत करना उस बात को, डिस्क्लेमर मैंने दे दिया पहले से। सो हेलो नमस्ते सत श्री अकाल, बताओ क्या हाल चाल, वेलकम बैक टू दी चैनल एवरीवन। सो गाइस आज वो दिन है जो कि मैं आज चेंज करने वाला हूँ अपने बाइक का टायर। सो आगे और पीछे दोनों चेंज करने वाला हूँ भाई, अगवारा और पिछवाड़ा दोनों का इसका चेंज हो जाएगा टायर, ताकि रोड ग्रिप भी अच्छा हो जाए। क्योंकि भाई साहब मैं आपको टायर का जो है ना हाल दिखाने वाला हूँ कि कैसा टायर का हाल है। मतलब पूछो ही मत भाई, आप बोलोगे भाई यार मतलब कुछ पैसे सेव वगैरह करके टायर चेंज करा लो यार पहले, फिर बाइक राइड करना आपकी मर्जी, जो करना है वो कर लेना, पहले यार टायर चेंज करो यार। दिस इज माई बीस्ट एंड लुक एट दिस टायर मैन, मतलब पूछो ही मत भाई, लुक एट दिस। ये यहाँ पे फट चुका है, मतलब पूरा का पूरा टायर में ना यार क्रैक है, पूरा का पूरा टायर में। आप जहाँ देखो, यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा फट चुका है यहाँ पे। अबे फोकस हो जा, हाँ कितना ज़्यादा फट चुका है। और मतलब पूछो ही मत भाई, क्या बोलूँ, ये वाला टायर तो पूरा का पूरा मतलब जा चुका है, पूरा का पूरा टायर। और आगे का हाल दिखाता हूँ मैं, आगे का भी टायर जो है ना भाई पूछो ही मत भाई, पूरा का पूरा फट चुका है। तो गाइस एक्चुअली प्लान ये है कि आज मैं चेंज करने वाला हूँ बाइक का टायर, फोकस CS। एंड लुक एट दिस, कुछ ऐसा है लोकेशन पूरा का पूरा। और पता नहीं ये क्या कर रहा है लौंडा, हमेशा मतलब फ़ोन में ही चिपका रहता है, फोन में चिपका हुआ नहीं है अबे साले। और गाइस टायर तो मैं चेंज करने वाला हूँ, लेकिन जो स्टॉक टायर है ना वो मैं आपको बता देता हूँ। स्टॉक टायर इसका क्या है, पीछे वाला जो टायर है वो है 110, 80 और है 17, ठीक है। और फ्रंट वाला है वो 90, 90, 17 है। इस तरह का मतलब टायर का साइज है। तो मैं क्या करने वाला हूँ ना, अपग्रेड करने वाला हूँ। वहाँ पे जाऊँगा और पहले तो डिसाइड करूँगा कि भाई कौन सा टायर लगाना है। मैं सोच रहा हूँ क्या कि 130 या फिर 120 लगाऊंगा रेयर में, और फ्रंट में जो 100 सेक्शन का टायर लगाना चाहता हूँ। तो जैसा भी होगा मैं आपको वहाँ पे बताऊंगा, पूरा डिटेल के साथ बताऊंगा कि क्या मैंने टायर लगाया है, कौन सा टायर लगाया, कौन सा कंपनी का लगाया, क्या साइज रहा है इसका टायर का। और उससे भी पहले आज भाई लगाने वाला हूँ मैं अपने टायर में बर्नआउट। तो यार एक्चुअल में होता क्या है, टायर में बर्नआउट या फिर बाइक में बर्नआउट, व्हाटएवर जो भी हो, लेकिन बर्नआउट लगाने वाला हूँ। और फिर उसके बाद जो है टायर चेंज करूँगा। और ये सब जो मैं कर रहा हूँ ना गाइस, ये कर रहा हूँ इसीलिए क्योंकि कल 1 जनवरी को हम लोग निकलने वाले हैं ट्रिप पे। और ट्रिप से पहले जो है ना भाई बाइक जो है ना वो A1 कंडीशन में रहना बहुत ज़रूरी है। दैट्स वाई ये सब चीज़ें मैं कर रहा हूँ। और चलो गाइस बहुत ज़्यादा बोल लिया, आप भी सोचोगे कि यार जल्दी जल्दी जो करना है वो करो, ज़्यादा बकबक मत करो। और गाइस एक बारी मैं आपको टायर साइज़ दिखा देता हूँ। अबे किधर गया है वो, निर्मल थोड़ा आगे लो तो, बाइक आगे थोड़ा लो तो, टायर का वो ये छिप रहा है यार वहाँ पे, एक छिप रहा है वो, गिरेगा नहीं। एक सेकंड भाई, चूना लगा गया तुम मुझे, हाँ बस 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 बस। सो गाइस लुक एट दिस, टायर साइज ये है, अच्छा से फोकस तो हो जा। सो ये है रेयर टायर साइज, 3 बार चुप ना। और गाइस ये है फ्रंट वाला टायर साइज, लुक एट दिस, 90, 90, 17। और मैंने आपको जो है पीछे वाला भी दिखा दिया है। अबे यार इसका ना फ़ोन का ना यही प्रॉब्लम, सही नहीं लगता है, फोकस नहीं करता सही से। और गाइस 2 कमीनों को आप देख सकते हो, ये और वो तो था ही। तो ये जो है ना तीनों के तीनों, तो मतलब पूछो ही मत भाई, 3 बार, तीनों के तीनों 3 बार। अब 3 बार के पीछे क्या स्टोरी है ना, 3 बार के पीछे क्या स्टोरी है वो आपको पता चलेगा, आपको शायद लास्ट के लास्ट वाले व्लॉग में। सो गाइस लीविंग दिस प्लेस, टियागो 3 बार ये ना 3 बार टियागो। पीछा कर कब तक दाम से 5 लाख में आ जाता है गाड़ी तो, अच्छा लगता है। हाँ और ऑल्टो से बढ़िया है, हाँ बढ़िया, उससे बड़ा साइज में, पेट्रोल नहीं है भाई। I just wanna feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. Cause I'm really focused, man. I make it with the rap and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you wild. I could be the villain, but good as a kid. सो एक्चुअली मुझे जो टायर चेंज करना ना, तो वो करना है पूर्णिया मोड़ में गाइज, ओके। और पूर्णिया मोड़ में किस जगह करना है वो तो एक्चुअल में मुझे भी नहीं पता है। तो मैंने अपना जो एक फ्रेंड है उनको बोल के रखा था कि भाई तुम पता करके रखना। तो वो जो अपना एक फ्रेंड को बोल के रखा था कि भाई तुम पता करके रखना। तो कुछ ऐसा है सिचुएशन। सो देखता हूँ कहाँ पे चेंज होता है टायर।
सो गाइस टायर के लिए जो हमने पे कर दिया है बट यहाँ पे बर्नआउट हुआ नहीं। ओके सो अभी जा रहा हूँ दूसरे जगह बर्नआउट के लिए। ओके सो गाइस हेयर इज़ द रोड जो कि है दालकोला वाला रोड, जो कि बाईपास बोलता है इसको। ओके जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन में। सो अपन लोग यहाँ पे करने वाले हैं बर्नआउट, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या बे ग्लास तोड़ा हुआ है क्या यहाँ पे? क्या है ये सब? ग्लास तोड़ा हुआ है। सो गाइस हमने यहाँ पे जो है एक फ़ोन सेट कर दिया है, एक फ़ोन उनके पास है और इधर है अपना बीस्ट और मेरा तो एक हेलमेट पे लगा हुआ है ही एक्शन कैमरा। और अब हम लोग करने वाले हैं यहाँ पे बर्नआउट। साइड हो रहा है यार। मतलब बहुत ज़्यादा धूप होने के कारण ना धुआं का मतलब ज़्यादा पता नहीं चल पा रहा है कि मतलब कितना ज़्यादा धुआं निकल रहा है। सो वीडियो में आप देख ही चुके होंगे कि कितना ज़्यादा धुआं निकला। एक्चुअल में अगर छाँव रहता ना तो फिर कुछ अलग ही लेवल का लगता। तो गाइस अभी बस इतना ही रखता हूँ, अभी जाता हूँ फटाफट से टायर चेंज करता हूँ एंड देन फिर आगे का जो काम होगा वो करूँगा, क्योंकि भाई कल जो है ट्रिप पे भी निकलना है। सो गाइस लीविंग दिस प्लेस और अभी जा रहा हूँ टायर चेंज करने के लिए एक्चुअली। तो एक काम करता हूँ ना, मैं आपको सीधा मिलता हूँ जहाँ पे टायर चेंज करूँगा ना वहीं मिलता हूँ। ओके और क्या टायर का साइज़ रहेगा वगैरह वगैरह इन सब चीज़ों के बारे में वो आपको पूरा डिटेल के साथ बताऊँगा और कौन सा कंपनी का लगाया वो भी मैं वहीं पे दिखा दूँगा आपको। ओके चलो फिर मिलता हूँ मैं वहीं उसी जगह पे। अब सो गाइस ये है वो टायर जो कि ये बंदा जो है लेके जा रहा है लगवाने के लिए शॉप पे। ओके सो ये है वो शॉप जहाँ पे टायर लगनी है। पंचर नहीं हुआ, टायर लगाना नया। सो गाइस ये है दोनों टायर, ये है रेयर वाला और ये है फ्रंट वाला। ओके अब बात करूँ अगर गाइस साइज़ की तो साइज़ 130/70/17 ये कि रेयर वाला है जो कि मैं अप साइज़ करा रहा हूँ, क्योंकि पहले जो है स्टॉक में 110/80/17 आता था, लेकिन अब मैं ये वाला लगा रहा हूँ जो कि आप देख सकते हो। और ये है फ्रंट टायर गाइस जो कि फ्रंट टायर आता है 90/90/17, लेकिन ये जो मैं लगा रहा हूँ ना तो ये है 100, ये गाइस 100, 80 और 17 मतलब 100, 80, 17। ओके ये है अपोलो की तरफ से, लुक एट दिस अपोलो, और ये है MRF की तरफ से, ये रहा MRF और ये है अपोलो। सो गाइस फाइनली जो है टायर जो है वो लग चुका है भाई, आगे और पीछे दोनों तरफ जो लग चुका है। और हमने जो टायर चेंज किया ना तो वो है शॉप का नाम, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये भैया है टायर शॉप का ऑनर। और बस टायर तो हमने चेंज कर लिया है। अभी जो है बाइक पे थोड़ा सा काम बच गया है, सो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ उसका ग्रिप वगैरह चेक करने के लिए। सो इसका रोड ग्रिप जो है पता चलेगा अच्छे खासे रोड में, इसमें तो पूरा का पूरा गिट्टी वगैरह छोटा छोटा गिट्टी जो है ना वो भरा हुआ है। और वैसे टायर का जो साइज़ वगैरह जो भी है गाइस वो आप तो देख ही चुके होंगे। इस टायर के लिए अगर आपको कोई भी क्वारीज वगैरह होगा तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, कमेंट में आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं आपका पूरा हेल्प करूँगा।